एक घने जंगल में और एक बहुत घने पेड़ पे एक तोता रहता था। उसके दो क्यूट क्यूट से बच्चे थे। दोनों बच्चे दिखने में बिल्कुल एक जैसे थे। एक दिन तोता उनके लिए खाना लेने गया। तभी एक मोटा सा शिकारी धीरे धीरे उस पेड़ पे चढ़ा और दोनों तोते को अपने झोले में रखना चाहता था। एक तोते को तो उसने अपने झोले में रख के चल दिया और दूसरा तोता वहीं गिर गया। तभी एक साधु महात्मा ने उस तोते को देखा और उसे बहुत ही प्यार से उठाया और अपने साथ लेके गया। फिर ऐसे ही दोनों तोते बड़े हो गए, एक साधु के पास और एक शिकारी के पास। फिर बहुत समय बीत जाने के बाद एक राजा उसी जंगल से शिकार करने के लिए जा रहा था। तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई दी। एक तोता बोल रहा था अपने मालिक से कि मालिक मालिक, तीर धनुष उठाओ और इस आदमी को मार डालो। राजा बेचारा सोचने लगा, कैसा तोता है ये, कितना अजीब है, इसका बिहेवियर कैसा है। और फिर वो राजा वहाँ से चल दिया। जाते जाते उसे रास्ते में प्यास लगी तो फिर वो एक साधु महात्मा के घर पानी पीने के लिए गया। वहाँ उसने दूसरा तोता देखा जो बिल्कुल शिकारी के तोते के समान था, दिखने में बिल्कुल एक जैसा। राजा सोचने लगा, ये भी वैसा ही होगा, इसका बिहेवियर भी वैसा ही होगा, लेकिन ये तोता अच्छा था। इसने कहा, आइए आइए, आपका स्वागत है राजा जी। तभी राजा आश्चर्यचकित हो गया कि वो तोता कितना रूड था, उसका बिहेवियर कितना खराब था, लेकिन ये दूसरा तोता जो बिल्कुल उसके जैसा है, इसका बिहेवियर कितना अच्छा है। फिर राजा उसके पास आया और उससे बातें की और उसने उसे बताया, अभी मैंने सेम तुम्हारे जैसा तोता जंगल में देखा, शिकारी के पास। तोता ने पूछा, अच्छा शिकारी के पास? राजा ने कहा, हाँ शिकारी के पास, बिल्कुल तुम्हारे जैसा था। तोता मायूस हो गया और फिर उसने कहा कि अरे वो तो मेरा भाई है। बहुत समय पहले जब मेरी माँ खाना लेने के लिए गई थी तो एक शिकारी उसको चुरा के लेके चला गया था। तो वो शिकारी के पास रह गया और मैं अपने मालिक साधु के पास रह गया। वो शिकारी के पास है इसीलिए उसका बिहेवियर रूड है और मैं साधु के पास हूँ इसीलिए मेरा बिहेवियर अच्छा है। तो इसीलिए कहते हैं कि अच्छे संगत का असर हमेशा अच्छा होता है और बुरे संगत का असर हमेशा बुरा होता है। राजा ने भी कहा कि वाह, अच्छा है तुम साधु के पास थे इसीलिए तुम्हारा बिहेवियर इतना अच्छा है। अच्छी संगति का अच्छा प्रभाव और बुरी संगति का बुरा प्रभाव।